आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम दो मॉनिटर देख सकते हैं, मिनी साउंड जो बोलते हैं, लेकिन हम इनको मॉनिटर बोलते हैं। मॉनिटर बने हुए हैं दोस्तों, 12 इंच के मॉनिटर ट्विटर लगे हुए हैं, साथ में औजा के स्पीकर लगा हुआ है। तो दोस्तों आज 250 वाट क्राउन की जो एम्पलीफायर आती है, डुप्लीकेट कहें या कॉपी कहें, कुछ भी कह सकते हैं दोस्तों, इसका हम आज आपको टेस्टिंग देने वाले हैं, फुल टेस्टिंग देने वाले हैं। इसका कनेक्शन कैसे होगा, कितने ओम में दो स्पीकर हम चलाएंगे और कैसे इसका कनेक्शन होगा, कैसे इसकी क्वालिटी आएगी, हर चीज़ में दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो वीडियो बने रहिए आप। तो दोस्तों अगर चैनल है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों आप देख सकते हैं क्राउन के आपकी हमारी जो 250 वाट का एम्पलीफायर है, इसका मॉडल नंबर KTA 250। दोस्तों ये आपके BT कार्ड में एम्पलीफायर आती है। इसमें आपको लीड और ब्लूटूथ दोनों का ऑप्शन मिलेगा। तो दोस्तों हमारे पास एक ही मोबाइल है, हम लैपटॉप से इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट करके आपको इसको चलाएंगे, लीड से नहीं चलाएंगे क्योंकि दोस्तों दूसरा मोबाइल नहीं है इस समय। तो इसके बाद दोस्तों इसमें हम बात करें इसके आउटपुट के। दोस्तों आपका ये 250 वाट है, लेकिन इसका जो मैक्स आउटपुट है वो आपको 350 वाट का आता है। इसमें आप 350 वाट का लोड डाल सकते हैं, जिसमें आप इजीली तरीके से 200 वाट के 12 इंच के टॉप चला सकते हैं इस एम्पलीफायर में। तो दोस्तों इसका चलिए मैं आपको बैक एक बार दिखा देता हूँ। तो दोस्तों ये एम्पलीफायर काफ़ी ओम में सपोर्ट आती है। जैसे आपको DC मिल जाएगा 12 वोल्ट, ये आपका डायरेक्ट होता है। इसके बाद हम फ्यूज भी इसमें लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको अर्थिंग दी गई, जिससे आप इसका करंट आप ज़मीन में डाल सकते हैं। इसके बाद आपको कॉमन 70V 100V का हॉर्न का ऑप्शन दिया गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। इसका आपका रजिस्टर नंबर भी दिया गया है, विजय एंटरप्राइज है। इसके बाद दोस्तों इसमें जो स्पीकर कनेक्शन आता है उसमें बहुत से लोग चूक जाते हैं, क्योंकि इसमें 248 आता है। तो दोस्तों इसी का मैं आज आपको बताऊँगा। इसके बाद यहाँ पर हम बात करते हैं। तो ऑक्स प्री आउट, लाइन इन, लाइन आउट का इसमें ऑप्शन दिया गया है। ऑक्स 2 का नहीं दिया गया, क्योंकि ऑक्स 2 में आपका ये BT काम करता है, इस वजह से में आउट नहीं दिया गया। अब दोस्तों हम इसमें बात करें स्पीकर की। तो दोस्तों ये आप स्पीकर देख सकते हैं, 250 वाट का मैग्नेट आप देख सकते हैं, 250 वाट का मैग्नेट है। दोस्तों एक स्पीकर आपका 8 ओम में आता है। तो दोस्तों इन स्पीकर को हम चलाने के लिए आप सीरीज का कनेक्शन नहीं करेंगे, और इसका पैरेलल कनेक्शन होगा। इसके बाद चलिए मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों आपके ये स्पीकर जो मॉनिटर होंगे आपके 8 ओम में आएंगे, तो आप इसको प्लस में और माइनस में करेंगे तो आपके 8 ओम का 2 स्पीकर बन जाएंगे। इस बार जो हम कनेक्शन करेंगे यहाँ से एक कॉमन में हम डाल देंगे। तो चलिए कॉमन में डाल देते हैं इसको, यहाँ से हम इसको कॉमन में डाल देते हैं, ये देखिए। इसके बाद दोस्तों इसका जो स्पीकर का जो हमने दे रखा है 8 में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर इसमें आपको 12 इंच के टॉप चलाएं तो इसमें आप 4 से कनेक्शन देंगे, 4 ओम से देंगे। इसके बाद इसमें आपको 2 ओम से कनेक्शन किसी भी स्पीकर में नहीं देना है। जब आप सीरीज में चलाएंगे तब आप 2 से दे सकते हैं, लेकिन अगर पैरेलल में चलाना तो आपको 4 ओम या 8 ओम से। दोस्तों ये दोनों स्पीकर आपके 8 ओम में, जिस वजह से हमने इसका प्लस का कनेक्शन हम यहाँ पे देख सकते हैं। आप ये देख सकते हैं, रेड वायर पीली गई है, 8 ओम में दिया गया है, और माइनस इसका आपको कॉमन में दिया गया है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको कनेक्शन इसका समझ में आ गया होगा, ओम भी आपको मैच हो गया होगा। तो चलिए एक बार इस एम्पलीफायर को ऑन करते हैं और ब्लूटूथ कनेक्ट करके आपको इसको बजा के दिखाते हैं। तो सबसे पहले हम इस एम्पलीफायर को ऑन करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे BT कार्ड ऑन हो जाता है। BT का आपको ये मिलता है, लीड के लिए आपको यहाँ से ऑप्शन मिलता है। अगर आपको इसमें माइक चलाना है तो आप यहाँ से स्विच कर दीजिए, तो आपका माइक चलने लगेगा। इसके बाद इस BT कार्ड हमारा ऑन हो चुका है। तो चलिए हम एक बार इसको ब्लूटूथ कनेक्ट करते हैं, गाना को प्ले करते हैं और आपको टेस्टिंग दिखाते हैं। दोस्तों यहाँ से हमने वॉल्यूम कर दिया यहाँ से फुल, आप देख सकते हैं। चलिए एक बार गाना को प्ले करते हैं। तो दोस्तों कैसी लगी आपको आवाज़, तो कमेंट करके बताइए। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय श्री राम।